अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि हम साउंड इफ़ेक्ट्स जो हैं वो अपनी वीडियो में कैसे ऐड कर सकते हैं। इसके लिए आपने कहीं से साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड नहीं करने हैं, आपको यहीं पे डाउनलोड हुए हुए साउंड इफ़ेक्ट्स मिलेंगे। तो इस चीज़ के लिए हम यूज़ करेंगे ऐप जिसका नाम है VN वीडियो एडिटर। अभी देख रहे हैं मैंने डाउनलोड कर लिया। सबसे पहले अगर आपने डाउनलोड नहीं की तो आप प्ले स्टोर में जाकर डाउनलोड करेंगे। उसके बाद आप इसको सिंपली ओपन करेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक पिक्चर जो है वो पहले से इंपोर्ट कर ली है। आपने बैक करना है। बैक करके प्लस आइकन आपको नज़र आ रहा है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये न्यू प्रोजेक्ट वाले आइकन के ऊपर आप क्लिक कर देंगे। यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं सिंपली। तो मैंने कर लिया हुआ है, तो हम सीधा इसी को खोल लेते हैं। खोल के तो सबसे पहले मैं इस पिक्चर को सिलेक्ट कर लेता हूँ और सिलेक्ट करने के बाद मुझे थोड़ा सा जैसे कि एक सैड वीडियो है तो हम उसके ऊपर कैसा साउंड लगाएंगे कि वो थोड़ी ब्लैक ब्लैक लगे, या उसका थोड़ा सा वो चेंज हो जाए। हम ब्राइटनेस कर लेते हैं सिंपल एडजस्ट करके, इस तरह नहीं होगा ये। एक्सपोजर ब्राइटनेस ब्राइटनेस हम डल कर देते हैं। और अब आपको इस पे नहीं पता लग रहा यार, चलें आप साउंड देख लें। हो गया, ये रहा। तो हम इसको बेसिकली यहाँ से हटा के यहाँ कर देते हैं। अब हमने साउंड लगाना है तो हम ये प्लस वाले आइकन के पे टैप करेंगे, इफ़ेक्ट्स। आपको यहाँ पे काफ़ी इफ़ेक्ट्स मिल जाएंगे, जैसे कि कार्टून आप इसको सुन सकते हैं। आपके वीडियो के हिसाब से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे ये सिलेक्ट करूँगा, तो मैं ये सिलेक्ट करूँगा। अब आप ये वीडियो देख सकते हैं। ये एक सिंसियर टॉपिक को यहाँ पे शो कर सकता है। आपके पास बहुत से साउंड्स हैं, आप यहाँ पे क्लिक करके तो फनी है, व्हीकल है, टाइपिंग्स है, लूज, क्राउन, जो आपको पसंद है या जैसी आपकी वीडियो हो आप उस हिसाब से इसको ऐड कर सकते हैं। इसमें कोई हार्श एंड फास्ट चीज़ नहीं है और इसके लिए आपको कहीं से साउंड डाउनलोड भी नहीं करने पड़ेंगे। सिंपली आपको सब सारी चीज़ें एक ही ऐप में मिल जाएंगी, इफ़ेक्ट्स, ट्रिम, ETC। तो उस हमने ऐड कर लिया। ऐड करने के बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं ये अप वाला आइकन है, इसको क्लिक करेंगे और एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक करेंगे और आपकी वीडियो जो है वो एक्सपोर्ट होना शुरू हो जाएगी। वीडियो आपकी डाउनलोड हो गई है, आप जाके तो उसे गैलरी में देख सकते हैं। ठीक है, आज के लिए इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर लाजमी कर देना। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।